हेलो गाइस, ये दर्पण गोट फार्म है। ये घोड़बंदर रोड पे है। हमारे इधर सोजात जात के बकरे अवेलेबल है। ये गोट में का सबसे बड़ा बकरा है। ईद के लिए इधर तुम्हारे को नज़दीक से नज़दीक बकरे मिल जाएंगे। ईद के लिए सोजात के बकरे, सोजात है, तोतापुरी है, सब बकरे इधर अवेलेबल है। ये 25 लेडीज़ है, बकरियां मतलब ये, और इधर बकरे हैं। ये एक बकरा है, इसका वेट गेन 45 kg है। ये भी है, अच्छे बकरे हैं। इधर एक है बकरे, ये भी बकरा अच्छा है। ये गोट फार्म है, इधर बकरे तुमको मिल जाएंगे।